हेलो दोस्तों, सभी को सुबह की राम राम। कैसे हो आप सब? उम्मीद है जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। ये हमारा कीवी का बगीचा है। ये अभी ओनली 6 मंथ का हुआ है। ग्रोथ भी इसमें काफ़ी अच्छी है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छी ग्रोथ के साथ कीवी के